हेलो एवरीवन, क्या आप भी मोबाइल रिपेयरिंग सीखकर अपने करियर को नई ऊंचाइयों तक ले जाना चाहते हैं? अगर आपका जवाब है हाँ, तो ये वीडियो आपके ही लिए है। दोस्तों, आजकल के दौर में हर किसी की जरूरत बन चुका है स्मार्टफोन, और यही स्मार्टफोन जब खराब हो जाता है तो जरूरत पड़ती है मोबाइल टेक्नीशियन की। यही वजह है कि मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन सकता है। हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं एडवांस मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स, जिसमें आपको लेटेस्ट मशीन्स जैसे इजी जेटैक बॉक्स, यूएफएस बॉक्स, सैंडविच बोर्ड रिपेयरिंग, ब्लैक पेस्टेड, व्हाइट पेस्टेड आईसी, ईएमएमसी आईसी रिबॉलिंग, डबल डेकर, ऐसे कई टॉपिक्स पे आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जा रही है, और वो भी लेटेस्ट मशीन्स पर। इंस्टीट्यूट से मोबाइल कोर्स करने के बाद आप कोई भी फोन रिपेयर कर सकते हैं। इतना ही नहीं, साथ ही हम आपको दे रहे हैं 100% जॉब प्लेसमेंट असिस्टेंस, लाइफ टाइम टेक सपोर्ट, बिजनेस गाइडेंस, लेटेस्ट टूल्स एंड मशीन्स का नॉलेज। तो देर किस बात की, दिए हुए नंबर पे अभी कॉल करिए और एडवांस मोबाइल टेक्नीशियन बनिए। साथ ही पाइए फ्री डेमो क्लास।